जिसने भी लाइक ना किया, सब्सक्राइब भी ना किया, बेल आइकन को भी ना दबाया और कमेंट भी ना किया और किचन में गैस मिला आगे की और किसी बड़ा ना दे अगले मुझे ये लगता है इसमें डलेगा अंडा, फिर काली मिर्च, स्प्रिंग ऑनियन, कैप्सिकम, टमाटो एंड अनियन एंड स्प्रिंग अनियन। और हम कर देंगे इसको करीब, डालेंगे फिर हम लोग अंडे को। अभी हमने स्टार्ट की वैसे ही खत्म कर दी और अंडे को भी फिर हमने वापस डाल दिया। अब हम लोग इसको करेंगे बीट, फुल ज़्यादा बीट। ये देखें, ओए ये क्या हो गया? ये हम लोग इसको कर रहे हैं बीट, देख लें। ओए ये देखिए हम लोग इसको कर रहे हैं बीट। अरे सारा का सारा गंदा हो गया। चलो हाथ तो मैं साफ कर लूं। नहीं कपड़े आज ही पहने तो थोड़ा सा और मैं बीट कर लेता हूँ। कैसे बोल रहे हैं? मैंने रखवाए हैं, मेरे पापा ने रखे हैं। अब हम लोग डाल देते हैं इसके नमक और काली मिर्च। अब हम लोग फिर से बीट करते हैं। ये लिया यहाँ पर ही कर देते हैं। अब हम लोग इसके अंदर डालते हैं स्प्रिंग अनियन। अब हम लोग इसके अंदर डालते हैं अनियन। अब हम लोग इसके अंदर डाल लेते हैं टमाटर। अब हम लोग इसके अंदर डालते हैं कैप्सिकम। थोड़ा सा हम लोग इसको और बीट कर लेते हैं। ये देखें ऊपर किया नीचे से हो गया। तो 2 चम्मच लेते हैं, हम लोग कर लेते हैं। अब हम लोग लेंगे बड़ा सा कांटा नहीं चम्मच। ये लिए हम लोग चम्मच कर लेते हैं हम लोग इसमें। इसको हम 2 मिनट के लिए ओवन में रखते हैं। हम लोग इसके बाद 2 मिनट के बाद आते हैं। माइक्रोवेव ओवन नहीं, माइक्रोवेव ओवन। माइक्रोवेव ओवन नहीं, माइक्रोवेव ऑमलेट। ये देखें मम्मा, हमारा यम्मी मजेदार माइक्रोवेव ओवन माइक्रोवेव ऑमलेट तैयार है, देख लें। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए और बनाए के बटन को प्रेस कर दीजिए और कमेंट करें कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। बाय बाय, अल्लाह हाफ़िज़। नहीं बाय बेटा, टच यू गेन। वो तो मैं वैसे करूँगा। बाय बाय, अल्लाह हाफ़िज़। बाय बेटा, टच यू गेन। अगर किसी ने वो ने लाइक सब्सक्राइब और ये नहीं किया तो उसको मैं मार दूंगा गोलियों। फटाश फटाश, जल्दी से लाइक करो, जल्दी से जल्दी।